मम्मी कल रात को नानू आए थे क्या? नहीं तो क्यों, क्या हुआ? और रात को आप डैडी डैडी कर रहे थे ना। क्या हुआ पापा? कुछ नहीं बेटा, वो बस गले में खाना अटक गया था। क्या बोल रही है? अरे मुझे क्या पता कि क्या बोल रहा है। और हाँ पापा, मैं आपके खिलाफ ना पुलिस कंप्लेन कर दूंगा। क्या? पुलिस कंप्लेन? लेकिन बेटा क्यों? हाँ मुझे सब पता है, मैं सब समझता हूँ। आप रात को मम्मी को मारते हो ना। नहीं नहीं बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है। और भला मैं क्यों मारूंगा तेरी मम्मी को? रात में ना मुझे मम्मी की चिल्लाने की आवाज आती है। मैं तो बस तेरी मम्मी से प्यार करता हूँ, और मैं क्यों मारूंगा इसको? हाँ हाँ बेटा, पापा बस प्यार करते हैं, मुझे मारेंगे क्यों भला वो मुझे? ऐसा कौन सा प्यार है जो पापा मुझे नहीं करते? वो बेटा बड़े हो गए सब